अरे रुको रुको, कहाँ जा रहे हो? थोड़ा एक बार सुन तो लो भाई। हेलो सो गाइस, तो मैं हूँ कामू और आप सभी का स्वागत है मेरे न्यू यूट्यूब चैनल पे। तो मैं रहती हूँ उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में और मैं अपना पहले इंट्रोडक्शन दे देती हूँ। तो गाइस, मैं थी एक स्टूडेंट इंटरमीडिएट की, अब जाके शायद से कॉलेज की स्टूडेंट होंगी। और हाँ, मैं रहती हूँ अपने घर से दूर, अपनी नानी के घर, क्योंकि मेरी नानी अकेली रहती है, तो इस वजह से मेरा भाई और मैं दोनों के दोनों रहते हैं अपने ननिहाल। और हाँ, इनसे मिलिए, ये है मेरी नानी जी, भले ही बहुत बूढ़ी हैं बट अच्छी हैं। फिर मेरे घर जाने के बाद आप मिलेंगे मेरी फैमिली से, जिन्हें कि मैं दिखाऊंगी अच्छे से, अपने बारे में सब कुछ बताऊंगी। तब तक के लिए बाय बाय।